राधे राधे सभी दोस्तों, कैसे हो? आशा करती हूँ अच्छे ही होंगे। तो दोस्तों हम भी अच्छे हैं। देखो कपड़ा धुल के डाल दे, ऊपर आए कोयर कटत हम 10 बजिए। सर्दी बहुत दोस्तों पड़त लेकिन ज़्यादा ना फिर पायल देखो पायल क्या कर रही? पायल आज चावल डाल रही छत चिरैन के लिए। दोस्तों देखो इधर कुछ दिखाई नहीं दे, 10 बजिए टाइम खुल हुई हो, लेकिन अब कोई बहुत कटत। मम्मी हनाए लो तो बिसनो गत्ती फिर क्या करा, सवेरे तो ठंडी इतनी हुई यार। खाना वाना पापा तुम जानती हो 8 दिन पहले ही किसनो करके रखने पड़े। पापा कहाँ गए? तब जाइए। पापा कहाँ गए? गेहूं है ना, एक चूल्ही साफ है। अपन ने दे दिए एक तो बेटा नहीं बस रख। पापा आओ अरे गेहूं साफ है, मट्टी इतनी है ना, का करे दे ना नाई नाई करते हाथ मुंह धो लिए दोबारा। चलो ठीक, जल्दी कर लो। ले वो सपड़ी कच्ची ना दिए भुजी दी है। देखा भैया भुजे खाती बहुत आओ तो कोई खाती में सपड़ी अच्छी लगती, लेकिन सपड़ी जे दिन की अच्छी होती ना, मैं कीड़ा ही रहा ना ही होता। भुजे तब खाए हैं। देव परेशान है क्या चाहिए तुम्हें? देव मम्मी हमारे स्कूलों में चलती करे। स्कूल में चलाती? अच्छा की छुट्टी 3 दिन की तो सही। आज हम तुम्हें सपड़ी भूंज खवाए हैं, काके मारे कच्ची नुकसान करती है। दोस्तों आप लोग बने रहिए, ब्लॉग में आप लोगों ने दिखाए कई दी भुजी सपड़ी लगती है। बस खांसी बहुत आओ। दोस्तों सर्दी बहुत है और हमारे ही भाई देव मांग रहे हैं अमरूद। और अमरूद भाई इस दिनों में ठंडे बहुत होते हैं और इनको भून कर खाएं, तो इसीलिए इन्होंने आग की है। और देव मांग रहे हैं कच्चे। मैं दोस्तों आप लोगों को मालूम है इन्हें आप लोगों को मालूम होगा खांसी तो आ रही है, क्योंकि लाइव में ये खांसती हैं, खुल खुल करती हैं। तो एक बहन ने बताया कि आप अमरूद को भून के खाओ तो उससे खांसी बंद हो जाएगी। हम तो ये सपड़ी काट अमरूद ना काट। तो देव किधर गए? देव परेशान है, मुझे वो मुश्किल करे। देव जो है कच्चे अमरूद लेने के लिए परेशान है। क्यों? सही बात, कच्चे नहीं खाना, क्योंकि इसमें खांसी आएगी, फिर कुल कुल मम्मी की तरह तुम भी करोगे। सही बात है, का लगा लो मम्मी जैसे खांसी में खुल खुल करते हैं भाई, तो तुम भी करोगे। इसीलिए ये अमरूद भून रहे भाई। मेरे ब्लॉग में बने रहे सभी भाई बहन। देखा दोस्तों भूंज दे आगे कुल करी 2 किलो होती सपड़ी। कायमगंज साइड सपड़ी ज्यादा बिचती जाता है। बाजार से आवे तो रत्ता मिलती लगी, लोग बागनीरी लगाए उस। भाई हमारे इधर कायमगंज की तरफ बाग बहुत है और वहाँ आम अमरूद के बाग बहुत है, तो वो अमरूद बहुत यहाँ बिकते हैं। तो वैसे गए सब जाती, लेकिन गए कितनी अच्छी भुंजी नहीं लगती। कमेंट बताइए। देखो भुंजी हमने खूब बढ़िया, खूब एकदम ऐसे जब ये लप लप दबी आती है एकदम कच्ची थी, दबती नहीं दब तो देखो भुनी। हाँ बहुत अच्छी लगती। ठंडवाई खाए लेकिन गर्म बहुत है। देखो देव खाने लगे, देखे तो भाई गरम तो भाई कभी खा ही नहीं, देव खाने लगे। कैसी लगती हैं देखें खा के भाई, हम भी अच्छी लगती नहीं, आगे बहुत अच्छी बनती। स्वाद तो भाई सही है। अब देव सबसे पहले खाने लगे, गरम है। धीरे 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 दोस्तों तो काम से सब फुर्सत हुई है, सब लोग खाए पी के फ्री हुई है। आज संडे तो से बहुत परेशान कर लो बच्चन, पिसनो वगैरह करके रखे है। दोस्तों दुकानों को हम चलते जा टाइम काई मारे सारा गारा गए नहीं, लेकिन सिलाई बराबर सिलाई जा रखी कर सिलाई कम जाए चलता रहा हमेशा। आज धूप निकल आई, वैसे धूप नहीं निकलती, कल लो धूप निकली आज निकली। देखो संडे हम पिसनो आज करके रखे है।
और पिसाए लियो काय मारे जे भैया बहुत 8 दिन लगा दे कम से कम टिफिनों करके 8 दिन पहले ही हम रख दे आटा बनो रात 8 दिन पहले ही काय मारे जी जात ना जल्दी ही बहुत देर लगा तब पहले ही करके रखन पड़ता। तो सभी भाई बहन भाई मेरे ब्लॉग को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और सभी भाई बहन भाई कमेंट में ज़रूर बताएं कि मेरा वीडियो कैसा लगा। और सभी भाई बहन लाइक सब्सक्राइब कमेंट ज़रूर करें। मेरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो आज था संडे तो देखो जे दीदी हमसे मिलन आई है जे हाय दोस्तों। क्योंकि दोस्तों इनके फेसबुक पे थोड़ा प्रॉब्लम था तो सही हो गया है। तो ये भाई पास में ही रहती हैं अचरा में भी, इन्हें ज़रूरत होती है तो आ जाती हैं भाई। और कुछ होता है तो हम भी बता देते हैं क्योंकि बहन जैसी हैं। और भाई सभी को बता देते हैं, ऐसी बात नहीं है। मेरे लिए सब बढ़िया है क्योंकि भाई किसी की मदद करना कोई गलत बात नहीं है। और दीदी बताती हैं, बिल्कुल सही बात बताती हैं, बहुत अच्छी किसकी समझ में आ जाती है इनकी बातें। हाँ तो मुझे भाई जैसे हम काम करते हैं वैसे ही सब लोगों को बता देते हैं। तो हम तो यही कहते हैं सभी भाई बहन आगे बढ़े और भाई अच्छा भी लगता है।